दोनों जल गई हमारे पास। कैसे आग लग गई थी, कुछ पता है? कुछ हमारे जीजा के यही लग रहे थे। देखो ये बागपत जिला है जी, यूपी उत्तर प्रदेश। दो गायें हैं, सारी बेकार हो रही सारी बेकार हो रही है। इस गाय का पूरा शरीर 100% शरीर इसका जला हुआ है और इसके दर्द को हम शब्दों में नहीं बता सकते कि इसको कितना दर्द इस समय हो रहा है। अगर हमारे शरीर का थोड़ा सा भी कोई अंग जल जाता है तो कितनी पीड़ा हमें होती है। और इस गौमाता का तो 100% इसका शरीर जला हुआ है। इन गौमाताओं की जो हालत है वो बिल्कुल दयनीय है। हमारी डॉक्टरों की टीम पूरा प्रयास करेगी इन गौमाताओं को बचाने के लिए और इनकी विशेष रूप से देखभाल